बाइक की ट्रिमिंग देखो, किस प्रकार से ट्रिमिंग की जा रही आर्म लिस्टन की है। और यहाँ पे आप देखो, साइज पे कुछ नहीं होता भाई। कई लोगों को लगता है कि साइज बड़ी है या बड़ी फ्रेम में बड़ा बाइसेप है तो आसानी से हरा पाएगी, लेकिन हर गेम की एक अलग वो होती है, अलग टेक्निक होती है। अगर आप उस पर महारत हासिल कर लो तो आप अपने गेम के चैंपियन हो जाते हो। जैसे कि देख सकते हो, ये बड़े भाई को इसने आसानी से हरा दिया क्योंकि